morning students, how are you? Well, today we will do your poem number 3, that is A Tiger in the Zoo. And this poem has been written by poet George Leslie Norris, who was born in 1921 and died in 2006. And the poet, he has written his first poem in 1938. He got it published. It means he had a very young age, just of 17, he started writing. And later on, even he won many prizes in this film. Well, here in this poem, A Tiger in the Zoo, it is very clearly given in your book, just before the poem, that this poem contrasts a tiger in the zoo with a tiger in its natural habitat. The poem moves from the zoo to the jungle and back again to the zoo. In real sense, the poet Norris, he wants to highlight on the preservation of wildlife. And that preservation at its natural place, in its forest. Otherwise, how a captive or a tiger in a cage, he feels. He has tried to show us all these things. Well, before we start poem, every poem has a rhyme scheme that I have already written it here. Later on, after reading this poem completely, we will talk about it. Okay, how this rhyme scheme changes and how it has been written. And some poetic device that we are going to talk later on. Well, the very first stanza, he stalks in his vivid states the few steps of his cage on pads of velvet white in his quiet rage. It is the scene in the zoo where a tiger has been put in a cage behind the bars. And see this use of word he. ये जो he word use किया गया है, this is personification of the tiger. कि it word use करने की बजाय poet ने यहाँ जो word use किया है वो है he. और एक literary device आपका जो personification है that has been used here. Vivid strips कि जिस तरह से उसकी body के ऊपर जो धारियाँ होती हैं, जो strips बनी हुई होती हैं, तो उस tiger को वहाँ अपने cage के अंदर जो है few steps लेते हुए चहलकदमी करते हुए यहाँ वहाँ घूमते हुए जो है देखा जा सकता है. On pads of velvet white in his quiet rage. Pads of velvet white यानी कि उसके जो पैर हैं, जो पंजे हैं, velvet very smooth cloth जो होता है, और उसी तरह से जो है उसके टाइगर के जो पंजे हैं वो काफी नीचे से स्मूथ से गद्देदार से हैं, यानी कि जिस समय वो चले तो किसी तरह की आहट ना हो, किसी तरह की आवाज भी सुनाई ना दे. तो अपने उन वेलवेट पैड्स के साथ जो है बड़ा क्वाइटली अपने केज के अंदर यहां वहां घूमते हुए चहलकदमी करते हुए इन हिज क्वाइट रेज. क्वाइट रेज, रेज मीन्स एंग्री. कि ऐसा नहीं है कि वो वहां रह करके खुश है. द पोएट वॉन्ट्स टू शो कि दैट ही इज नॉट हैप्पी हियर इन दैट केज. गुस्सा है लेकिन उसके बावजूद भी किसी तरह से उसको एक्सप्रेस नहीं कर रहा है. वेरी क्वाइटली he is moving here and here. In this stanza, this word quite has been repeated. Repetition jo aapka literary device hai that has been used here by repeating this word. Stanza number 2, he should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water pool where plump deer pass. And this second stanza, it shows the position of a tiger in a forest. कि वो अपने natural habitat में forest में किस तरह से रहता है. अगर यहाँ cage में ना होकर के forest में होता तो इस समय वो किस तरह से कैसे दिखाई देता. He should be lurking in shadow. Lurk करना to hide himself. कि अपने आप को छुपा लेना, दूसरों को नजर ना आए. Shadow कोई dark सी place या कोई घनी सी ऐसी जगह जहां दूसरे जानवर जो है उस बात को ऑब्जर्व ना कर सके, नोटिस ना कर सके. स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, जो बड़ी बड़ी घास है उसके अंदर से स्लाइड करते हुए, इस तरह से मूव करते हुए विदाउट मेकिंग एनी नॉइस. कि दैट ही शुडंट बी ऑब्जर्व्ड बाय एनीवन, ही शुडंट बी नोटिस्ड बाय एनीवन एल्स. और स्लाइड करके कहां पहुंचता है, नियर द वाटर पोल. कि उस वाटर सोर्स के पास जहां दूसरे जानवर वगैरह जो पानी पीने के लिए आते हैं वहां पहुंचता है. डियर प्लम्प डियर पास, प्लम्प वेरी हेल्दी, और डियर उसका जो है फेवरेट
शिकार है, तो शिकार के जो है अपने चुप करके और दाव लगाकर के पूरी तरह से ताक में बैठा हुआ है कि किस तरह से जैसे ही वहां उस वाटर सोर्स के पास बियर वगैरह जो है वो पानी पीने के लिए आए और वो अपने शिकार को दबोच ले। तो इट इज द रियल पिक्चर, रियल पोजिशन ऑफ ए टाइगर दैट रिफ्लेक्ट्स कि हाउ इट वर्क्स। नाउ अगेन ही शुड बी स्नर्लिंग अराउंड हाउसेस एट द जंगल सेज बियरिंग हिज वाइट फैंग्स हिज क्लॉज टेररिंग द विलेज। और ये पिक्चर है उस फॉरेस्ट की एज के ऊपर जहां कोई बस्ती वगैरह है, कोई गांव है, विलेज है, और वहां किस तरह से जो है वो अपना गुस्सा दिखाते हुए गुर्राते हुए जो है उन विलेजर्स के ऊपर, उन लोगों के ऊपर जो है उनको टेररिज कर रहा है, उनको डरा रहा है, ये चीज यहाँ शो की हुई है। बियरिंग हिज वाइट फैंग्स, वाइट फैंग्स उसके जो दो लंबे लंबे जो दांत हैं जिनको दिखा करके वो दूसरे जानवरों को या किसी भी दूसरे व्यक्ति को जो डराता है, दैट हैज बीन शोन हिज क्लॉज जो उसके शिकार को दबोचने में काम आती है, उन विलेजर्स को टेररिज कर रहा है, उनको डरा रहा है, दैट ऑल्सो शोज द रियल पिक्चर ऑफ ए टाइगर की दैट ही इज इन हैबिट ऑफ डूइंग सो, कि वो इस तरह से करने का आदि होता है, यानी कहीं भी उसे मानव दिख जाए और कुछ दूसरे जानवर दिख जाते हैं तो किस तरह से वो उनको भयभीत करने में विश्वास रखता है, किस तरह से वो उनको अपने दांत दिखा करके अपने उन पंजों के साथ जो है झपटते हुए उनको डराने की कोशिश करता है, दैट हैज बीन शोन हियर इन दिस थर्ड स्टैंजा। स्टैंजा नंबर 4, बट ही हैज लॉक्ड इन ए कॉन्क्रीट सेल हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स स्टॉकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज इग्नोरिंग विजिटर्स। अगेन दिस इज इन केज, लेकिन यहां उसको उस कॉन्क्रीट सेल में जो सीमेंट वगैरह से बनी हुई है वो जू वो केज उसका वहां उसको जो है बंद करके रखा गया है, और जब टाइगर अपनी स्ट्रेंथ के लिए जाना जाता है, अपनी पावर के लिए जाना जाता है, उसको बार्स के पीछे उस पिंजरे में डाल दिया गया है, यानी कि वहां उसको बंद करके रखा गया है जहां वो हेल्पलेस है पूरी तरह से, उसकी वो सारी की सारी स्ट्रेंथ पावर जो है दैट हैज बिकम टोटली यूजलेस कि वो किसी काम की नहीं। Stalking the length of his cage, ignoring visitors. और अपने ही केज में यहाँ वहाँ उसकी दूरियां नापते हुए, इट मीन्स कि उसमें चहलकदमी करते हुए, घूमते हुए, और उसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसको वहां देखने के लिए कौन विजिटर्स आए हुए हैं या वो किस तरह का इंटरेस्ट शो कर रही है। इट मीन्स कि द टाइगर ही इज टोटली डिसइंटरेस्टेड इन दोज पीपल दोज हु आर देयर टू सी हिम, कि वो उस बार में उस केज में रह करके जो है बिल्कुल भी खुश नहीं है, जो लोग उसे देखने के लिए आते हैं वो खुश होते हैं उसको देख करके, लेकिन टाइगर के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। एंड द लास्ट स्टैंजा इट शोज कि हाउ हिज डे एंड्स, हाउ स्पेंड्स हिज नाइट। ही हियर्स द लास्ट वॉइस एट नाइट द पेट्रोलिंग कार्स एंड स्टेयर्स विद हिज ब्रिलियंट आईज एट द ब्रिलियंट स्टार्स। और फिर यहां बात की गई है रात के समय की, उसे वो आखिरी आवाजें, यानी जो पेट्रोलिंग कार्स हैं बाहर यहाँ वहाँ दौड़ती हुई गाड़ियाँ हैं जो किसी भी तरह के काम में लगी हुई हैं, जिनका काम है पेट्रोलिंग करना, उनकी आवाज़ें जो हैं उसे सुनाई देती हैं, और अपनी उन ब्रिलियंट आईज के साथ, अपनी चमकीली आंखों के साथ जो है उस खुले हुए आसमान में उन ब्रिलियंट स्टार्स को निहारता रहता है, घूरता रहता है जो आसमान में चमक रहे हैं। और यहाँ कोई इनडायरेक्टली एक दूसरी इस बात को भी कहना चाहता है कि जो स्टार्स की जो बात की गई है कि हम जो एक फॉर्चून स्टार ले लेते हैं कि किस तरह से किसका भाग्य, शायद यहाँ वो बैठ करके अपने उस भाग्य को भी पूछ रहा हो कि उसके स्टार्स क्या कहते हैं, किस तरह से उसका जीवन जो है वहाँ उस जू में उस केज में जो है वो कट रहा है। तो इट्स ऑल अबाउट दिस पोएम, अ वेरी सिंपल पोएम इन 5 stanzas एंड ईच स्टैंजा हैज 4 lines। So as far as the rhyme scheme is there, that I have already written here for you. Stanza number 1, 2 and 5, A, B, C, B. This pattern has been followed. The first one, strikes. It doesn't match with the second line cage, but the second line cage that match with fourth line rage. But the third line, quiet. That is a totally different sound. और किसी भी पोयम की स्टैंजा की राइम स्कीम के लिए वी हैव टू सी द एंडिंग साउंड्स, कि जो उसकी एंडिंग साउंड्स हैं हमें उनके ऊपर ध्यान देना होता है कि वो किस तरह से एंड हो रही है, ना कि उस पर्टिकुलर लेटर के ऊपर
कि वो लास्ट का लेटर क्या कहता है. वी हैव टू गो फॉर द साउंड्स. तो हियर यू आर स्टैंडिंग एट दिस 1, 2 एंड 5. दिस हैज ए बी सी डी. और जो राइम स्कीम है दैट ऑलवेज मस्ट बी रिटन इन स्मॉल लेटर्स ओनली. इसके बाद हम बात करें स्टैंजा नंबर 3 एंड स्टैंजा नंबर 5. दैट हैज अ डिफरेंट राइम स्कीम. ए बी सी डी, इट मींस द फोर्थ लाइन दैट डजंट मैच विद द सेकंड लाइन एज इट वाज इन स्टैंजा नंबर 1, 2 एंड 5. इट हैज अ डिफरेंट राइम स्कीम. सो व्हेनेवर यू आर आस्क्ड अबाउट द राइम स्कीम, इट टोटली बेस्ड ऑन अ पर्टिकुलर स्टैंजा. कि किस तरह से उसको लेकर के जो है बात कही जाए, कैसे क्या कुछ किया जाए, उसके ऊपर ध्यान देंगे आप. पोएटिक डिवाइसेस की हम बात कर लें. एलिटरेशन अ वेरी कॉमन पोएटिक डिवाइस दैट टोटली बेस्ड ऑन द इनिशियल साउंड और इनिशियल लेटर ऑफ एनी वर्ड एंड इट इज पर्टिकुलरली कॉन्सोनेंट साउंड. वोवल साउंड को यहां कंसिडर नहीं करेंगे, एलिटरेशन में कॉन्सोनेंट साउंड को ही कंसिडर किया जाएगा और वो भी इनिशियल की स्टार्टिंग में किस तरह से है. यानी कि जहां स्टार्टिंग का आपका कोई भी वर्ड जो है अगर वो रिपीट होता है लेटर जो है पर्टिकुलरली, तो उसके अकॉर्डिंग जो है हम उसको देखेंगे. पर्सनिफिकेशन, पोएम की एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बता दिया है कि जो टाइगर है उसके लिए यहां पोएट ने ही वर्ड का यूज किया है बजाय कि इट वर्ड को यूज करने के. इट शोज दैट द पर्सनिफिकेशन ऑफ हेडलिंगर पोएटिक डिवाइस हैज बीन यूज बाय दिस पॉइंट. इमेजरी वो पोएटिक डिवाइस है जहां वर्ड्स की हेल्प से इमेज क्रिएट करने की कोशिश की जाती है. और वैसे तो थ्रू आउट द पोएम ये पोएटिक डिवाइस आपके यहां है, लेकिन पर्टिकुलरली आपका जो स्टैंजा नंबर 3 है कि ही शुड बी स्लर्लिंग अराउंड हाउसेज एट द जंगल सेज वेयरिंग हिज वाइट फैंग्स हिज क्लॉज टेररिजिंग द विलेज. तो ये टाइगर की रियल पिक्चर को हमारे सामने क्रिएट करता है कि वास्तव में किसी के भी सामने टाइगर आ जाए तो उस समय वो किस तरह से उसके हाव भाव होते हैं, कैसे वो दूसरों को टेररिज करने की कोशिश करता है, डराने की कोशिश करता है. दैट विविड पिक्चर हैज बीन क्रिएटेड हियर बाय यूजिंग इट. रिपीटेशन दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि दिस इज इन योर स्टैंजा नंबर 1 वेयर दिस वर्ड वाइट हैज बीन रिपीटेड. लास्ट स्टैंजा वेयर ब्रिलियंट आईज ब्रिलियंट स्टार्स वर्ड ब्रिलियंट हैज बीन रिपीटेड. तो जहां आपके वर्ड्स को रिपीट किया जाए वहां रिपीटेशन पोएटिक डिवाइस होगा. तो इस तरह के जो क्वेश्चन आपके इसमें पूछे जाते हैं इन चीजों का आप ध्यान रखेंगे. एंड विद द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस पोएम यू आर ऑल्सो गोइंग टू गेट द क्वेश्चन एंड आंसर्स दैट यू विल राइट इन योर फियर बुक. एंड इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी. थैंक्स फॉर वाचिंग.